अमेज़न का दृश्य है रोमांचक, लेकिन ये जानलेवा भी है। मिलिए जगुआर से। इसके काटने की ताकत शेर से भी ज्यादा है। ये सेकंडों में खोपड़ी तोड़ सकता है। ब्लैक केमन, ये विशाल शिकारी 20 फीट से ज्यादा लंबा हो सकता है और हमेशा निगाह रखता है। ग्रीन एनाकोंडा, दुनिया के सबसे भारी सांपों में से एक। ये अपनी शिकार को घुटने से पहले पूरा निगल लेता है। छोटा पर भयंकर बुलेट अंत। इसका काटना ऐसा है जैसे 14 घंटे तक गर्म कोयले पर चलना। दिखता निर्दोष, फिर से सोचिए, इस छोटे से मेंढक की चमड़ी में इतना जहर है कि 10 इंसान मार सकता है। क्या आप अमेज़न में जिंदा रह पाएंगे? और जंगली तथ्यों के लिए सब्सक्राइब करें।